नमस्ते मेरे प्यारे बच्चों और दोस्तों, मैं हूं आपकी नुस्खे वाली नानी। आज मैं आपको खांसी और छींची जुकाम का बहुत ही आसान और असरदार घरेलू नुस्खा बताने वाली हूं। इसके लिए आपको चाहिए 1 चम्मच शहद, थोड़ा सा कूटा हुआ अदरक, 2-3 तुलसी के पत्ते। इन सबको अच्छे से मिलाकर दिन में 2 बार लें। साथ में रात को हल्दी वाला गर्म दूध पी लें। अगर आपको ये नुस्खा पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही घरेलू नुस्खों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। फिर मिलेंगे एक नए नुस्खे के साथ। धन्यवाद।